Çıkar kedin. Swimming rafti. Azubat. Sauna rafti. Bazbaş çıkar. بس shower kedi. Azubat. Fresh شدي. Azubat. علان مخري. Nan muhrin. Çiz muhrin. شاول خد كباب. Çavur kıt kebab. Hoş dedi. Şumu çiz muhrin. ما برنج كت spicy sauce. Birinci rice. برنج. Sona kedi. Tu çıkar dedi siptin. Then we did a sauna. Oh yeah. We did a shower. And when we were swimming, we played with a ball. अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। तो अभी सुबह सवेरे हम उठ गए हैं और यहाँ पे नेचर ने हमें सरप्राइज़ दिया है बारिश की सूरत में, जो कि अभी बारिश हो रही है। और अगर बारिश ना हो जाए, यानी मतलब 1-2 घंटे में अगर मौसम वापस चेंज हो जाए तो गर्मी आ जाए तो अच्छा रहेगा, वरना फिर बारिश में मज़ा नहीं आएगा, हम बाहर नहीं जा सकते और घर के अंदर ही रहेंगे। और अभी हम इंतज़ार में है ताकि सनराइज़ तो हुआ है, लेकिन फिर बादल है, फिर वो सूरज दिखाई नहीं दे रही है। तो अगर आ जाए तो बहुत अच्छा होगा। इसके अलावा हम यहीं पर बैठेंगे, ये आप पीछे देख सकते हो, नज़ारा बहुत खूबसूरत है। अगर गर्मी हुई तो हम आपको बहुत अच्छी व्यूज़ दिखाएंगे, वरना फिर घर के अंदर ही आपको दिखाना पड़ेगा, वही से आप गुजारा कर लें। सुबह सवेरे ऐसे जो कि सारे आसपास सारे दरख्त वगैरह है, बहुत अच्छी फ़िज़ा है, जो कि सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है। और सिर्फ देखने को ही बहुत अच्छा व्यू है, जो कि आपको आपका दिल खुश करता है। और हमें अल्लाह के मतलब बनाए गए नेचर को देखकर अल्लाह का शुक्र भी अदा करना चाहिए और अपने हाल पर भी शुक्र अदा करना चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह के हम सही सलामत हैं और अल्लाह के दिए गए नेचरों से हम लुत्फ़ उठा रहे हैं। तो अभी हम इंतज़ार कर रहे हैं गर्मी का, और अंदर इंतज़ार करेंगे कि हमें ये बारिश भीगा ना कर दे। सही है, तो अभी हम जाएंगे और सब लोग अंदर सो रहे हैं। सही, सिर्फ मैं उठाओ, बाकी सब सो रहे हैं। और बस खामोशियां मैं तेरे खातिर अपनी खुद की सांसें थाम लूंगा। मिलो तुम फिर से एक दफा तो एक सवाल दूंगा, क्या इश्क कम था मेरा, हाँ कहोगी मान लूंगा। मुझको छोड़ोगी फिर से तुम पहले की दफा ही, फिर भी हर दफा मैं इश्क बेशुमार दूंगा। जो मेरे गम में तुम हो खुश तो वो भी मांग लूंगा, तो फिर से साथ ना रही तो खुद को थाम लूंगा। तुम बस मुस्कुराती रहना, सांसें रोक के हमारी, तो ये जिंदगी भी हंस के तुम पे वार दूंगा। मिलेगा रब तो उससे तेरी खुशियां मांग लूंगा, मिले जो दर्द तो भी जिंदगी गुजार। Sitting in front of this beautiful view, I'm reminding that life and love go hand in hand. Life is like a journey with many ups and downs. Love is what makes this journey beautiful. It can be the love we feel for others or the love we have for ourselves. Take a moment to appreciate life and the love that surrounds us, even in the quiet moments like these.
गुड मॉर्निंग सईद। Oh why? तो भाई अभी हम आए हैं यहाँ पे स्विमिंग करने, सही है। इस बारिश में जो कि आवाज़ आपको सुनाई दे रहा है, ये पीछे ये बाहर बारिश है, सही है। तो अभी हम स्विमिंग करने आए हैं नीचे। देखेंगे अगर स्विमिंग हुआ इस ठंडी थोड़ा ठंड है तो हम देखेंगे, अगर स्विमिंग हुआ तो स्विमिंग करके आपको दिखाएंगे, अगर नहीं हुआ तो फिर हम वापस ऊपर जाएंगे, सही है। और ये यहाँ पे भी बहुत देखो बहुत खूबसूरत जगह है और बहुत ही तेज़ बारिश है, बहुत ही तेज़। और यहाँ पे स्पा भी है, तो हम स्पा में बैठेंगे और गर्म लाएंगे ख़ुद को। डिडीज़ व डिडीज़। तो भाई लोग आपको अपडेट देते हैं कि उसे स्विमिंग नहीं हुआ, लेकिन हम स्पा में बैठ के थोड़ा फिर गए, शावर किया और चेंज वगैरह किया। अभी हम जाएंगे ऊपर ब्रेकफास्ट करने, सही है। सब लोगों ने ब्रेकफास्ट किया है, सिर्फ हमारा इंतज़ार है उनको। तो what is She's mojito. Quer mojito? She's بدماشيني تو. ها؟ She's بدماشيني. She's بدماشيني بالاسم. بقوم فين أي خباي ترتب كنا؟ فين اسمه؟ فين اسمه؟ خدته. فين استوديو فين اسمه؟ اسمه سترونج strong है। मैं skinny है तमाम चीज़। तो चप्पल इनका देंगे कि अभी हमें नहीं मारे, सही है। फाइन बोल इंत शो बाल बोलनी है। डोर वास्को चीज़ मुख्तलिफ होगा चे तुखुम चे अंडा कदम डा वो कदम डा है मज़ा मिला एक्सप्लेन नहीं मिस्टर मज़ा मिला तो अभी हम बाहर आए थोड़ा घूमने देखने के लिए जगह। बारिश हो रही है लेकिन फिर भी हम देखने के लिए निकले। अभी घर पे बैठ नहीं सकते। अच्छा डशमोर पूछता हूँ खास भूला मैं जगह नहीं। ये देखो इतनी खूबसूरत से ये ऐसे इसका कलर भी ऐसा है जैसे अब दिल खुश होता है, दिल ताज़ा होता है। ओह सुलाख कदम पे अभी हम यहाँ पर आए थे। यहाँ पे बहुत सारे कबूतर है, सही है, और बहुत सारे मोर। अफसोस कि उन लोगों ने अपना वो बाल नहीं खोला, अपना विंग्स पर, वरना बहुत खूबसूरत एक बड़ा वाला था, बहुत खूबसूरत था। तो हम लोगों ने उसको देखा, बहुत खूबसूरत था। अभी हम आगे और जाएंगे और कुछ चीज़ें हैं, यानी क्या है खाओ, जिसे खाओ कहते हैं। खाओ क्या है? इसका दरवाज़ा और एक घर का बाहर वाला साइड है, जो कि ये टेबल वगैरह, अगर गर्मी हो तो यहाँ पे बैठना भी बहुत अच्छा है। तो भी हम इस तरह आहिस्ता जाएंगे, सही है। और यहाँ का सब्ज़ी ताज़ा है, बहुत फ्रेश सब्ज़ कलर है। तो भी हम आगे जा रहे हैं। तो व्हाट इज़
तो अभी हम बाहर से थोड़ा देख के वापस आए अंदर, क्योंकि बहुत बारिश थी वहाँ पे। देखेंगे अगर ये गर्म हुआ तो हम फिर से नहाएंगे, वरना फिर नहीं। तो अभी हम वेट करेंगे, अगर बारिश कम हुई फिर से हम जाएंगे बाहर, अगर नहीं हुआ फिर ऊपर ही जाएंगे, बैठेंगे। What is? She loves me more. She loves me. She loves you more. Nah, not at the age. Either love or more. Loves me. She loves me more. How much more? More. धीमा न जा और बस खामोशियां मैं तेरे खातिर अपनी खुद की सांसें थाम लूंगा। मिलो तुम फिर से एक दफा तो एक सवाल दूंगा, क्या इश्क कम था मेरा, हाँ कहोगी मान लूंगा। मुझको छोड़ोगी फिर से तुम पहले की दफा ही, फिर भी हर दफा मैं इश्क बेशुमार दूंगा। चीज़ मुखरे आलू दम दो। तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। तो अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं। बारिश तो नहीं रुकी, लेकिन हम घर में ही रहे और अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं ताकि तारीख होने से पहले हम घर पहुँचे। तो व्हाट इज़ तो अभी हम बस गाड़ी में बैठने वाले हैं और ये बारिश ने सारा सीन ख़राब किया, वरना हम आपके लिए बहुत अच्छी से ड्रोन वीडियो भी लेते और वैसे भी वीडियो लेते। नहीं हुआ अभी क्या करें, बस मजबूरी थी। तो अभी हम जा रहे हैं, बस रास्ता दिखाएंगे, फिर ये ब्लॉग ख़त्म होगा। फिर अपना ख्याल रखिएगा, उम्मीद करते हैं कि आप अपना ख्याल रखेंगे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। व्हाट इज़